दुनिया का सबसे धीमा चलने वाला जानवर। दोस्तों आइए जानते हैं दुनिया का सबसे धीमा चलने वाला जानवर के बारे में। सॉल्थ अमेरिका में पाए जाने वाला एक शाकाहारी स्तनधारी प्राणी है। यह एक अपनी धीमी चाल के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि बहुत ही फेमस है। और इसे एक जमीन पर रहते हुए ये प्रति मिनट सिर्फ 1.8 मीटर चलता है। यानी कि दोस्तों ये आप इसे दुनिया का सबसे धीमे चलने वाला या फिर आप इसे दुनिया का सबसे आलसी जानवर भी कह सकते हो। दोस्तों क्या आपको सॉल्थ यानी कि दुनिया का सबसे आलसी और कम स्पीड में चलने वाले जानवर के बारे में ये जानकारी पता थी? ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू सो मच दोस्तों।